दोस्तों, जो पहले कभी हंस को नहीं देखे हैं वो आज हंस को देख सकते हैं। देखिए यहाँ चार हंस है और ये गिरिडीह जिला का खंडोली पर्यटन स्थल में है। देखिए यह बहुत बड़ा हंस का पिंजरा भी है, देख सकते हैं। नीली पेड़ के नीचे है ये पिंजरा, बहुत बड़ा पिंजरा है और यहीं पे हंस है। देखिए चार हंस, बहुत ही मस्त दिख रहा है। देखिए हंस है तो घास खा रहा है, देख सकते हैं कितना बड़ा बड़ा दिखता है। बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर।